देखो हम लिफ्ट में काम कर रहे हैं, लिफ्ट में लगा रहे हैं पत्ती बेल्ट। ये यहाँ जो दरार दिख रही है, ये दरार बंद करनी है पत्ती लगा के, जाते मसाला अंदर न जावे। यहाँ पर लेंटर पड़ेगा, ये कटिंग है रही है, यहाँ पे पत्ती नहीं, पत्ती लगाई जाएंगी।